हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल मलीहा। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मोर्फोसिस रिपेयर किट जो कि यूज़ होने वाली है हमारी स्किन के लिए, नहीं स्किन के लिए नहीं है, शैम्पू है, सॉरी, ये है हेयर शैम्पू है, ठीक है, एयर कंडीशनर है जो कि यूज़ होने वाली है। फार्मेसी मोर्फोसिस रिपेयर किट है जो कि आपके जो बाल जो हैं, जो हेयर हैं आपके, वो अगर डैमेज हो गए हैं तो ये लगाने से आपके डैमेज जो है वो क्लियर हो जाएगा। तो यूज़ कैसे करना है आपको, ये मैं अभी डिस्क्रिप्शन में आपको बताऊंगा। पहले बात कर लेते हैं इसकी कंपनी की कि कितने एमएल का है और कैसे यूज़ होना है। तो फार्मेसी वही जो पिछली कंपनी लास्ट वीडियो मैंने बनाई थी उसके ऊपर ये बेस्ड है। मोर्फोसिस रिपेयर किट है जो कि 250 ml का है। प्रोडक्ट टाइप है 12906। प्रोडक्ट टाइप इधर नहीं लिखा हुआ लेकिन मैं आपको वैसे ही बता देता हूँ। प्रोडक्ट टाइप है ये प्रोडक्ट टाइप है ये वो हेयर प्रोडक्ट टाइप है, सॉरी। और इसकी प्राइस की बात करें तो 3900 का ये अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में अगर हम देखें, दिस Morphosis repair kit contains a repaired shampoo and repair conditioner. The shampoo washes hair and scalps gently, getting them ready for moisturizing repairing treatments. Sunflower seed oil present in the formula distinctness and leave hair soft, shiny with body, while the conditioner is the best suited for line and normal hair. The right conditioner for frequent use does not wet hair down and makes the damaged shaft silky and manageable. Perfect conditioning and hair protection after decoloring, straightening, and permanent waving with hydrating protective sunflower seed oil। ये इसकी डिस्क्रिप्शन है। और थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।